हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाले घंटे को दबा दीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं बेनाड्रियल कफ सिरप का रिव्यू और इसके बारे में हम डिटेल इन्फॉर्मेशन देंगे, प्राइस, यूज, साइड इफ़ेक्ट। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बेनाड्रियल कफ सिरप का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है। तो बेनाड्रियल कफ सिरप का यूज़ सबसे पहले आप देख भी सकते हैं, यहाँ पे लिखा है खांसी, सर्दी और गले में खराश। जी दोस्तों, अगर आपको लगातार खांसी आ रहा है और अगर परेशान है, गले में खराश है, सर्दी है, तो आप बेनाड्रियल सिरप बेझिझक ले सकते हैं और आपके हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिट्स होता है। तो बेनाड्रियल सिरप बेसिकली सर्दी, खांसी और जुखाम के लिए यूज किया जाता है। अगर आपके शरीर में कफ की प्रॉब्लम है तो उस सिचुएशन में भी आप इस बेनाड्रियल सिरप को ले सकते हैं। अब आइए हम बात करेंगे इसके डोजेज की कि इसको कितना डोज लेना होता है। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डोजेज की। बेनाड्रियल सिरप लेने से पहले आपको इसके डोजेज का नॉलेज होना चाहिए। तो देखिए, अगर 2 से 5 ईयर का चिल्ड्रेन है, बच्चा है, तो उसको आधा चम्मच देना होता है, हाफ टी स्पून मतलब 2.5 ml देना होता है। अगर 12 साल से ऊपर है मतलब एडल्ट कंडीशन में तो आपको 2 टीस्पून देना होता है मतलब 10 ml देना होता है। तो गाइस, ये रहा बेनाड्रियल सिरप डोजेज के, और डोज के अनुसार लीजिए तो काफ़ी बेटर होता है। और आप सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम में ले सकते हैं। अब आइए हम बता सकते हैं इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं। तो थोड़ी सी प्राइस की एक बार नज़र डालते हैं। तो ये अभी हमने जो सिरप लिया है 150 ml का है। और गाइस, इसकी प्राइस की बात करें तो आपको किसी भी मेडिकल और केमिस्ट शॉप पे आसानी से मिल जाएगा 99 रुपये की। तो बहुत सस्ता भी है और 150 ml का है। तो अब बात कर लेते हैं कुछ इसके इंग्रेडिएंट की गाइस। तो इसमें बेसिकली 4 टाइप के इंग्रेडिएंट हैं, जैसे कि डाइफिन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट, इथेनॉल। तो ये बेसिकली इसके कुछ कंपोजिशंस रहे बेनाड्रियल सिरप में। और इसको जो बनाया है जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने। और इसके कुछ स्टोरेज की बात कर ले तो देखिए, इसको स्टोर करना होता है ड्राई पैलेसेस पे और इसको अवे फ्रॉम हीट से दूर रखना होता है और सनलाइट से। अब गाइस, कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि हेडेक हो सकता है, नाउजिया, वोमिटिंग। तो ये सब कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, आपको डरने की कोई बात नहीं है। तो आज की वीडियो में हमने दिया गाइस बेनाड्रियल सिरप का रिव्यू। तो आप ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव और हेल्थ और मेडिसिन रिव्यू वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।